हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। शुरुल्लाह बरकत ना तो जा तमाम जाना माल है जिसने कब्जा खुद मारी तो सनी जान है। मैं धीमे दर सुन तक देसी रंग चैनल से वेलकम करना खुश आमदीद सद बिस्मिल्लाह जी आन। उम्मीद करना सारे ठीक हो सो वल्लो सोला ने हिफ्ज़ अमान जो सो 28 तक की दराटी से पता ले गया उसी कणका ना कटाई ना सीजन स्टार्ट हो ही गया। तो आज जनाब जी मैं जरा जुलियां बाड़ी साइड दर सब तो पहले साथ ना शुरुआत करने फर्गा मशीन लासा कि बरकत हस्ते जरा ना पहले हथा नाल थोड़ा जा कट गया ताकि वो एक पुराना वक्त भी तो नाल थोड़ा जा अपना वो दिला ने जी होना ना ख्वाहिश वो पूरी करी। फिर इंशाल्लाह अगर मशीन भी लगती सारे व्यू दसा थोड़े थोड़े देसी जो रंग अच्छा ये नाल जुड़ी सारे तकने चैनल पर अगर नवे सब्सक्राइब करो बेल आइकन दबाई करो ताकि नवी तो नवी वाली वीडियो से इन्हें के भी खोलिया जासी फिर इन्होंने ममरात नाल किते जासी ये कणक की हूँ संग बना के ये हथा कटाई सनीकियां करसा क्योंकि एक कणक जड़ा ना पूरे बाड़ी लेवल विच नहीं है। इत्थे जड़ा ट्रैक्टर ना वो कटाई ना ब्लेड जड़ा ना बराबर नहीं ली सकना जिसनी वजह तुम्हें फिर कोने कोने रह जाने फिर वक्त जे पैना नाल इत्थे विच थोड़े जे बट्टे भी इस बाड़ी च ब्लेड थल्ले नहीं करना। तो असल च तुसें पता ना जड़ा वो जड़ा बहुत जरूरी होना वह वास्ते फिर मुंडू कणक पई है। बाकी जने लगे वे समझ मौसम बड़ा प्यारा बनता बड़े प्यारे चढ़ छाए वे हल्की हल्की धुप्पी ज़्यादा गर्मी नहीं है। कणक जनाब जी ऐसा बग्गे शग्गे निके निके लगे तखने सो कपड़े पे और पूरा फुल मेहना की माहौल बनता हुआ और बड़ा मज़ा छिरिया जरा ना। फिलहाल बाड़ी मुकाने एक पूरी फिर इंशाल्लाह गसोंगी ट्रैक्टर मशीन जरा वो भी इंशाल्लाह कल ये परसों आज से ट्रैक्टर भी क्योंकि बाकी सारे कटासन फिर इसी फिर नाल साड़ी बाकी कट्टन सी तो वक्ती जरा सा है एक दो बड़ियां जिहड़ियां थन कपिया ताकि ये भी अपना एक जी चासी है या मज़ा जोड़ा भी पूरा करिए। ये देसी रंग भी थोड़ा जहा मोल सना भैया ताकि इस चीज़ा की भी बड़ा रखना चाहिए क्योंकि आस्ता आस्ता ये 2 तो 3 साल हो रहे सिस्टम था ना मुश्किल या 2-3 साल ही और चला क्योंकि बहुत सारा ये वाइंड अप हो गया कम अजकल मशीना ने कपने भी मजदूर लोग लाइक पे सुनने वो चीज़ा खत्म हो गई और रौनक मेले जो पहले पहले होने से खत्म होए भी दोबारा जड़ाना बहाल मुश्किल या कोई जिंदगी चो आना लेकिन एक किस्मत दिहाड़े जोड़े आखिरी जाने पे बंदा एक अपनी मेमरी बनी सुनना सम तकने रहो। अगर तुम भी अपनी अपनी कोई कणक जिंदगी लाजमी कमेंट च पाया और कैसा वक्त सा लाजमी शेयर करें। पिपलां दी छावें कदी बह जावें पिपलां दी छावें कदी बह जावें जिंद तेरे नाल आवां फिर पावें मर जावां पिपलां दी छावें कदी बह माशाल्लाह लेकिन इस बाड़ी ज़्यादा गंढैल सी तां स्प्रे बारिशां नहीं लेट हुई स्प्रे वैर ताकि ख़त्म हो जाए ये बग्गे लियां ताकि हवा लगनी क्रैस होनी रहे ताकि जरा ना बड़ी खुश्क हो जाए। ये थल्ला ना व्यू चेक करो जी चेक पोस्ट ही उसको जो मोड़ थल्ला ले रहे उधर वाला व्यू आ इधर पर माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त खूबसूरत बादल जड़ाना छाए हुए ये बाड़ी अपनी जी बाड़ी है अपर कहानी ये जो बाड़ियाँ थन कपन सन इं दुइया बाड़ियां उत्थे मशीन लगसी ये हूँ बाकी तो नहीं करेगी इंशाल्लाह जड़ा कल ये खत्म हो जसी। मिकी जड़ा सब तो औखा कम लगना ना वो सारे गड्डी बनाया क्योंकि मैं जिम्मेदारी बहुत घट की ज़्यादा अरसा बाहर एक गया पिछे गुजारिया जिम्मेदारी च माड़ा टाइम घट स्पेंड होया वा जिसकी वजह तो मैं कपी सुनना तेज़ कपड़ा है लेकिन गड्डी बनया माड़े दी औखी है। पिछले साल तो मैं बनी ना सकना था गड्डी बड़ी औखी जना करी के इस साल जड़ा औखा सौखी बैठ थी गड्डियां बननी सुनना मैं गड्डियां लग बंदे वक्त ना पै
कोल माया वे कुछ बोल माया। ਹੁਣ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸੰਖਿਆ ਆਪਣੇ ਚੁਲਬੁਲੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਣੇ ਆ ਮਾੜੇ ਪਿਆਰੇ ਪਿਆਰੇ ਲਾਡਲੇ ਲਾਡਲੇ ਸਾਦੇ ਜਨਾਬ ਮੋਨੋ। रब दी सौ मर जावांगे साथों मुखड़ा तू मोड़ी ना हो। रब दी सौ मर जावांगे साथों मुखड़ा तू मोड़ी ना। कसमां ने खानियां लाके निभानियां हाय कसमां ने खानियां लाके निभानियां। अखियां जे फेरा बैठो रुस जावे रब मैथों ढोला। मैं जगोर माया वे कुछ बोल माया। मैं जगोर माया वे कुछ बोल माया। तैनू होर की कहना है, तैनू होर की कहना है। जग पावे दो आखे ऐसा एक हो के। हाँ जी उम्मीद करने अज वीडियो तुसें बड़ी पसंद आई उसी देसी मोल ने जनाब जी अपने अपने पुराने वक्त भी याद आए सन। बाकी अपनी सेहत में ख्याल रखना दुआं याद रखना और साढ़े से खुसूसी दुआ करने की बारिशां ना हो ताकि सारे कम जड़ा ना कनक आह्ले समेटे जान ताकि उस तो बाद जड़ा साड़ी मेहनत राही गाना जाए उस तो बाद खुली बारिशां हो कोई मसला नहीं। फी मान ला अल्लाह हाफिज़।